हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल शेक रेसिपी। आज हम बनाने जा रहे हैं एक इम्यूनिटी ड्रिंक जो कि कोरोना पेंडेमिक दौर में बहुत ज़रूरी है। इसके लिए हम पहले लेंगे एक पैन में 2 कप पानी और उसमें हम ऐड करेंगे अदरक और कुछ पुदीने के पत्ते और 1 चम्मच ब्लैक सीड्स यानी कलौंजी, और ये है सिनेमन स्टिक यानी दालचीनी, कुछ 3 लौंग ली हैं मैंने, और काली मिर्ची। और अब हम इसमें ऐड करेंगे नींबू का रस। हमने 2 नींबू लिए हैं, हम पहले इसमें निचोड़ लेंगे और साथ में नींबू का छिलका भी उसी में डाल देंगे। अब हम गैस ऑन करेंगे और इसे पकने देंगे। इसमें अच्छी उबाल आना स्टार्ट हो गया है। हम इसे तब तक उबालेंगे जब तक पानी आधा ना हो जाए और इसका कलर चेंज हो जाए। और हमारा पानी हाफ़ होने के बाद में हम इसमें ऐड करेंगे शहद। 3 चम्मच शहद ऐड करेंगे और इसे हम फिर 2 मिनट तक और पकने देंगे। और ये हमारी ग्रीन टी रेडी है, इम्यूनिटी टी, जो कि इस कोरोना टाइम में इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए ये बहुत फ़ायदेमंद है। और ये हमारी टी रेडी हो चुकी है। एक बार ये आप भी अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिए। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। टेक केयर, बाय बाय।